आदमी को दे दो ना। स्पेशल चिकन क्या रंजन माल ही माल है। हाँ चिकन लेग पीस लाल लाल यार, मजा आ जाएगा खाने में, मजा आ जाएगा। ज्यादा गाढ़ा भी नहीं है, पतला ग्रेवी बना है, खाने को बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन मैं चिकन नहीं खाता, आप लोग के लिए चिकन बना के आएगा, मजा आएगा। 3 किलो चिकन है। स्टाफ लोग खाएगा, ये लोग स्टाफ लोग ये सब खाएगा, ये सब है। मैं भी खाऊंगा, ये सब भी मेरी। सब कैसा बना, चिकन बना कैसे बना बताओ।